बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगी आलू के साथ बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी स्नैक्स बनाने का तरीका। इस तरह से आप कम बजट में मज़ेदार रेसिपीज बनाकर घर वालों का दिल जीत सकते हैं। बहुत ही आसान और मज़ेदार रेसिपीज है। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगी। अब चलते हैं और मिलकर शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपीज। इसके लिए आप आलू लें, एक अदद। आलू अगर छोटा है तो आप एक की जगह दो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इनका आप छिलका उतार लें। इस तरह आप क्रश करके आलू का छिलका जो है वो उतार लें, इसको साफ कर लें। आलू को आप क्रश करके भी छिलका उतार सकते हैं या आप काट कर इसका छिलका उतार लें, जैसे आपको पसंद है। आप आलू को साफ कर लें। दोनों तरीक़ों से आप आलू को साफ कर सकते हैं। अब आप इसको ब्रीक ब्रीक चिप्स की तरह काट लें। देखें, इस तरह आप इसके ब्रीक ब्रीक टुकड़े जो हैं वो आप छुरी के साथ काट लें। अगर आप छुरी के साथ नहीं काटना चाहते तो आप इसको कटर के साथ भी काट सकते हैं। इस तरह के आप नॉर्मल से ब्रीक से टुकड़े जो हैं वो तैयार कर लें। इन टुकड़ों को काटने के बाद, इस तरह के सारे टुकड़े तैयार करने के बाद, अब आप इसको पानी में डालें। इनको आप धोकर साफ कर लें। इसको आप हाथ से अच्छी तरह 2 से 3 दफ़ा वॉश करें। इसका पानी जो है वो चेंज करें और इनको अच्छी तरह साफ कर लें। जब इसका पानी साफ हो जाए, टुकड़े जो हैं वो बिल्कुल साफ हो जाएं, तो आप इसको निकाल लें। टुकड़ों को आप जालीदार बर्तन में डाल लें ताकि इसका पानी जो है वो अच्छी तरह रिमूव हो जाए, गिर जाए। फिर आप इसको इसी तरह 5 से 10 मिनट तक पड़ा रहने दें ताकि टुकड़े जो हैं इनका पानी खुश्क हो जाए। अब आप इसको एक साइड पर रख दें। आधा कप आप मैदा लें, इसको आप छानकर साफ कर लें। इसे आप बाउल में डाल लें। मैदे को डालने के बाद फिर आप इसमें 1 चौथाई चम्मच पीसी मिर्च सुरख शामिल करें, काली मिर्च 1 चौथाई चम्मच शामिल करें, नमक टेस्ट के मुताबिक डाल लें, अदरक पाउडर आधा चम्मच शामिल कर लें और आधा चम्मच आप दानेदार मिर्च सुरख शामिल कर लें। अब आप 1 चम्मच चिकन पाउडर डाल लें। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद आप थोड़ा सा पानी लगाएं और इसको आप मिक्स करें। थोड़ा थोड़ा पानी लगाते जाएं और इसको आप मिक्स करते जाएं। इसी तरह आप इसको घोल कर इसका नॉर्मल सा मेज़ा तैयार कर लें। अब आप इसमें चुटकी भर फूड कलर शामिल करें। अगर फूड कलर नहीं है तो आप हल्दी डाल लें। इसको आप अच्छी तरह से तैयार करके इसका मेज़ा जो है वो इस तरह का बना लें, जो ना ज़्यादा पतला हो ना ज़्यादा गहरा हो। अब आप 1 कप ब्रेड क्रम्स लें। इसमें आप 1 चम्मच चाट मसाला शामिल करें और आधा चम्मच आप अदरक पाउडर डाल लें। इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद आप इसको मिक्स कर लें। इसको आप ब्रेड क्रम्स के अंदर अच्छी तरह मिक्स करें। इसी तरह आप सारी चीज़ें जो है वो तैयार कर लें। अब आप आलूओं को 2 से 3 मिनट तक बॉईल कर लें। अगर आप बॉईल नहीं करना चाहते तो आप इस तरह भी इनको बना सकते हैं। इनको आप पहले मुकम्मल खुश्क होने दें। जब इसका पानी खुश्क हो जाए, टुकड़े खुश्क हो जाएं, तो आप इसको मैदे में डालें। मैदे के बाउल में डालने के बाद आप इसके अंदर इसे रोल करें, डुबोएं। जब अच्छी तरह टुकड़े जो हैं इसमें डूब जाएं तो फिर आप इनको निकाल लें। अब इन टुकड़ों को निकाल कर मैदे को आप अच्छी तरह साफ कर लें। मैदे को टुकड़ों के गिर्द लगाने और इसको झटकने के बाद अब आप इसको ब्रेड क्रम्स के बाउल में रखें। इसको आप दोनों साइड से ब्रेड क्रम्स लगाएं। दोनों साइड से ब्रेड क्रम्स अच्छी तरह लगाने के बाद आप इसे थोड़ा सा झटक कर इसे सेट कर लें ताकि फ्राई करते हुए ब्रेड क्रम्स जो है वो फैले नहीं, ख़राब ना हो। देखें, इस तरह आप इन टुकड़ों को तैयार करते जाएं। इसके गिर्द पहले आप अच्छी तरह ब्रेड क्रम्स लगाएं और फिर आप इसको झटक कर साफ करें और इसी तरह आप सारे टुकड़े जो हैं वो तैयार कर लें। बाकी सारे टुकड़े भी इसी तरह तैयार कर लें। अब देखें, हमारे पास जो स्नैक्स हैं वो तैयार हो चुके हैं। इनको तैयार करने के बाद अब आप इन्हें फ्राई करें। फ्राई करने के लिए आप घी या ऑयल को गरम करें। जब नॉर्मल गरम हो जाए तो आप इसको एक एक करके ऑयल में स्नैक्स डालते जाएं और इसको फ्राई करते जाएं। बर्तन की रिक्वायर के मुताबिक आप इसमें स्नैक्स डालें। स्नैक्स जो हैं वो आप ऊपर नीचे नहीं डालें, इनको आप सीधा हमवार रखें। फिर आप इनको डीपली फ्राई करें। अब आप इसको लो आंच पर फ्राई करें। अगर आपने आलू बॉयल किए हैं तो फिर आप इसको तेज़ आंच पे फ्राई करें। अगर बॉयल नहीं किए तो आप इसको लो आंच पर फ्राई करें।
इसको आप अच्छी तरह बॉईल करें 4-5 मिनट तक, ताकि आलू जो है वो अच्छी तरह अंदर से नरम हो जाए और ऊपर से क्रिस्पी हो जाए। इनकी साइड चेंज करें और साथ में आप इनको हरकत दें। पहले आप 1-2 मिनट तक इनको हरकत नहीं दें। जब ब्राउन हो जाए एक साइड से तो फिर आप इनकी साइड चेंज करें, फिर आप आसानी से इनको हरकत दें और क्रिस्पी ब्राउन होने तक इनको फ्राई करें। जब इस तरह के स्नैक जो हैं वो ब्राउन हो जाएं तो आप इनको निकाल लें। निकाल कर आप इसे टिश्यू पेपर पर रखें या जाली पर। आप बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी स्नैक तैयार हो चुके हैं। आप देखें, कम बजट में बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी स्नैक जो है वो तैयार हुआ है। आप इसको चटनी के साथ, चाय के साथ, केचप के साथ मज़े से खुद खाएं, बच्चों को दें। बहुत ही मज़ेदार और कम बजट में बनने वाली रेसिपी से उम्मीद है कि आप लोगों को रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुझे इजाज़त दें, फिर मिलते हैं एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।